ये देखिए, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ आमिर ख़ान और ये मेरे तोते हैं ऑस्ट्रेलियन पैरट। इनकी मोहब्बत देखें। इस वीडियो में आप देख रहे होंगे इनकी मोहब्बत। ये हैं माँ बेटे एक साथ हैं और कितनी मोहब्बत है। देखें, ये इस बात की जीती जागती मिसाल है कि माँ अपने बच्चे से कितनी मोहब्बत करती है। और इस वीडियो में भी आपको यही चीज़ दिखाई दे, कितनी मोहब्बत है इनमें। ये जो मटकी में बैठी हुई सामने की तरफ, ये देख रहे होंगे आप। तो बस अब इसको अपनी ज़िंदगी में भी देखें, आप यूटिलाइज करें कि किस तरह से ये एग्जाम्पल सेट होती है ह्यूमन पे भी, और इन पे तो आप देख ही रहे होंगे। चलें, एंजॉय करें। जब तक के लिए फ़ी अमान अल्लाह।